ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਤਰਾਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਉਮੈ ਦਾ ਸਨ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ। ਘਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸਨ ਲਾ ਕੇ ਧਨ ਮਾਲ ਸਬਾਬ ਚੁਰਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਚੋਰ ਹੈ ਹਉਮੈ, ਹਉਮੈ ਦਾ ਸਨ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਹਉਮੈ ਵੱਡਾ ਰੋਗ ਹੈ, ਹਉਮੈ ਦੀਰਘ ਰੋਗ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਇਹ ਬੜਾ ਭਾਰੀ ਰੋਗ ਹੈ, ਇਹ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਸਨ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਚੋਰੀ ਕਰ ਲਓ ਭਾਈ ਜੇ ਸਨ ਲਾ ਹੀ ਲਿਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਦਇਆ ਧੀਰਜ ਖਿਮਾ ਵਿਚਾਰ ਸੇਵਾ ਸਿਮਰਨ, ਇਹ ਸ਼ੁਭ ਗੁਣ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਇਹ ਸਨ ਲਾ ਕੇ ਹਉਮੈ ਨੇ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਉਮੈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਆ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਸੰਤ ਹਾਂ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਗੁਰੂ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਸਨ ਲਾ ਲਿਆ ਹਉਮੈ ਨੇ, ਹਉਮੈ ਨੇ ਸਨ ਲਾ ਕੇ ਸ਼ੁਭ ਗੁਣ ਇਸਦੇ ਚੋਰੀ ਕਰ ਲਏ। ਸਾਕਤ ਮੁੱਠੇ ਦੁਰਮਤੀ, ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਕਠੋਰ ਚਿੱਤ ਲੋਕ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਐਵੇਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਨੇ ਤਾਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਕਬੀਰ ਸਾਕਤ ਸੰਗ ਨਾ ਕੀਜੀਏ ਦੂਰੋਂ ਜਾਈਏ ਭਾਗ। ਕਿਉਂ ਭਾਈ, ਸਾਕਤ ਹੁੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਕਠੋਰ ਚਿੱਤ ਪੱਥਰ ਵਰਗਾ ਦਿਲ, ਜਿਹੜਾ ਸਮਝਾਇਆ ਤੋਂ ਸਮਝੇਗਾ ਨਹੀਂ, ਤਰਕਾਂ ਹੀ ਮਾਰੇਗਾ। ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਇਹਦੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦਾ ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤਰਕ ਕਰਨ ਦਾ ਲਾਭ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਿ ਭਾਈ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਹਉਮੈ ਛੱਡ ਦੇ, ਆਪਣੀ ਕਠੋਰਤਾ ਹੀ ਛੱਡ ਕੇ ਤੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਜੁੱਟ ਜਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਤਰਕ ਮਾਰੇਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਵਿਹਲੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕੰਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਆ ਜਿੰਨੇ ਵਿਹਲੇ ਹਨ ਜੇ ਇੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰੋ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਾਰਜ ਹੋਰ ਸੌਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਦਲੀਲਾਂ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਭਾਈ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਨੇੜੇ ਬੈਠ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਕਤ ਬੰਦਾ ਉਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਵੀ ਲਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਬੀਰ ਸਾਕਤ ਸੰਗ ਨਾ ਕੀਜੀਐ ਦੂਰੋਂ ਜਾਈਐ ਭਾਗ, ਬਰਸਨ ਕਾਰੋ ਪਰਸੀਐ ਤੋ ਕੁਛ ਲਾਗੈ ਦਾਗ। ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਕਾਲੇ ਭਾਂਡੇ ਪਏ ਹੋਣ ਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਪਤੀਲਿਆਂ 'ਚ ਦਾਲਾਂ ਬਣਾਉਣੇ ਆ, ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਲੰਗਰ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਵੀਆਂ ਲੋਹਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਸ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਸ ਦੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਲੰਘ ਵੀ ਜਾਈਏ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਭਾਂਡਿਆਂ 'ਚੋਂ ਕਾਲਸ ਵਾਲਾ ਪਾਸਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਸਪਰਸ਼ ਕਰ ਜੇ ਕਿਤੇ, ਅਤੇ ਕੁਝ ਨਾ ਕੋਈ ਦਾਗ 'ਤੇ ਲੱਗ ਹੀ ਜਾਏਗਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹਉਮੈ ਵਿੱਚ ਸੜੇ ਹੋਏ ਲੋਕ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਉਮੈ ਦੀ ਕਾਲਖ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਚਨਾਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸਪਰਸ਼ ਕਰਨਗੇ, ਮਤਾਂ ਕਿਤੇ ਸਾਡੀ ਬੁੱਧੀ 'ਤੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਛਾਵਾਂ ਪੈ ਜੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਦਾਗ ਲੱਗ ਜਾਵੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਦੁਰਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈ ਭਾਈ ਗੁਰਮਤ ਜਿਹਦੀ ਪ੍ਰਥਾ ਇਹ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਗੁਰ ਕੀ ਮਤ ਤੂੰ ਲੇਹ ਏਆ ਨੇ, ਭਗਤ ਬਿਨਾਂ ਬਹੁ ਡੁੱਬੇ ਸਿਆਣੇ, ਕਿ ਭਾਈ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਤ ਲੈ ਲਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਮਤ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਛੱਡਣੀ ਭਾਵੇਂ ਔਖੀ ਹੈ। ਮਨ ਕੀ ਮਤ ਤਿਆਗੋ ਹਰ ਜਨ, ਇਹ ਬਾਤ ਕਠੈਣੀ, ਕਠਿਨ ਹੈ ਗੱਲ। ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਜੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਤ ਲੈਣੀ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਮਤ ਛੱਡਣੀ ਪਏਗੀ ਨਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਠੋਰ ਚਿੱਤ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਦੁਰਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੁੱਠੇ ਹੋਏ ਆ, ਠੱਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਗੁਰਮਤ ਨਹੀਂ ਧਾਰਨ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠਣਾ ਹੈ, ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਜੋ ਗੁਰਮਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮਤ ਬਖਸ਼ੀ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਗੁਰਮਤ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨੇ ਆ, ਪੰਜਾਂ ਕਕਾਰਾਂ ਦੀ ਰਹਿਤ ਰੱਖਣੀ, ਦਸਨਵਾਂ ਦੀ ਕਿਰਤ ਕਰਨੀ ਆ, ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਰਹੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੋਚਣਾ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਇਹ ਹੈ ਗੁਰਮਤ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਬਣਾਇਆ। ਭਾਈ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਕੇ, ਸਾਰਾ ਸਰਬੰਸ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਬਣਾਇਆ। ਅਤੇ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣਾਇਆ? ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਦੇ ਵਰਗਾ ਹੀ,
जिहो जिहा गुरु सी उहो जिहा ही परिवार बना लिया। तो फिर अकाल पुरख के सन्मुख उस परिवार की सलामती वास्ते भी अरदासां कीतियां कि हे अकाल पुरख वाहिगुरु, मैं एक परिवार तैयार किया ते तेरे हुक्म विच तेरी रजा विच मैं परिवार साजिया, क्योंकि सतगुरु पातशाह दे हुक्म ने कि ये जिहड़ा परिवार है खालसा पंथ है प्रगट किवें कीता है। महाराज सच्चे पातशाह जी फरमाउंदे ने कि उहदी मौज विच उहदी रजा विच अकाल पुरख की रजा विच ये खालसा पंथ प्रगट किया है। तो इसलिए सुखी वसै मोरो परिवारा सेवक सिख सभा करतारा। हे अकाल पुरख वाहिगुरु, ये मेरा परिवार खालसा पंथ सुखी वसे, ये तू रहमत करी। तो सतगुरु पातशाह जी दे असी परिवार दे विच जो रहना है ना, तो फिर कलगीधर पातशाह का परिवार है तो कलगीधर पातशाह दे असूल ही लागू होणगे ना। जे असी उहदे परिवार दे मैंबर हाँ, असी ये स्वीकार कर लिया कि असी कलगीधर पातशाह दे पुत्र हाँ, असी उहदे सिख हाँ, तो फिर मनना पएगा कि गुरु किवें स्वीकार करता है कि तू मेरा सिख हाँ। असी बच्चा कोई स्कूल विच भर्ती करा दईए, दाखिल करवा दईए कि इस स्कूल की पढ़ाई करे, तो उस स्कूल का जो सिस्टम है कि इस रंग की वर्दी पाउणी आ, आ साडा सिलेबस का आधार है, तो जे कहो जी ना तो असी ये वर्दी पाउणी आ बच्चे नूं, जे CBSE तुहाडा स्कूल का सिलेबस आ असी ये तो पढ़ना नहीं, असी तो होर असी सिलेबस नाल बच्चा पढ़ाउणा चाहुणे आ, वह कहणगे लै जाओ भाई फिर साडे स्कूल का तो यही सिस्टम है, यही इहदे असूल ने। ये कलगीधर पातशाह दे स्कूल विच आके जी असी हील हुज्जत भी करिए कि महाराज सिख तो तेरे ही हैं, तेरी असी क्लास विच आ गए, तेरे परिवार विच आ गए, तो महाराज कहिंदे भाई जे मेरे सिख बन गए ना, तो फिर इहदा एक निर्धारित सिस्टम है, इहदी एक मर्यादा है, वो की है भाई? महाराज कहिंदे रहणी रहे सोई सिख मेरा, ओ साहेब मैं उसका चेरा, रहत बिना ना सिख कहावा, रहत बिना दर चोटा खावा, रहत तो बिना तू सिख नहीं भाई मेरा। इस वास्ते सतगुरु पातशाह जी ने यह गुरमत पैदा की, गुरमत तो इत्थे धन गुरु अमरदास महाराज सच्चे पातशाह जी कहिंदे वह दुरमत दे विच मुठे गए, जिहड़े जिन्हां ने नाम सारता ना, उन्होंने खोटी मत ग्रहण कर ली कि नशियां दे विच ही आनंद है, विशियां दे विच ही आनंद है, तर्क वड्डी तो वड्डी करनी, आ जग मिठा अगला किन डिठा, इहो जी तर्कां करदे ने। कहिंदे वह अपनी गुरमत दी रहिणी नूं छड के उन्होंने दुरमतीए चंगे लगते ने, तो उन्होंने दुरमतियों की संगत दे विच उन्होंने अपना सारा अंतस्करम ही इस ढंग दे नाल दुरमत दे नाल वगाड़ लिया। महाराज कहिंदे भाई अपना जन्म व्यर्था, वो जा रहा उस दी सोझी तो पासे बैठे हन, हर रस ना जानन। भाई लाभ की होया उन्होंने, उसका नुकसान की उठाना पिया, गुरमत धारण नहीं कीती, ते दुरमतीए बन गए। दुर दा मतलब खोटी मत, खोटी मत ग्रहण कर ले भी कोई लोड़ नहीं अमृत वेले उठन दी, कोई लोड़ नहीं अमृत छकन दी, कोई लोड़ नहीं नितनेम करन दी, ये गुरमत नू छड के दुरमत धारण कर ले। ते महाराज सच्चे पातशाह जी कहिंदे भाई हर रस ना जाना, तो फिर जदों अंदर दुरमत आ गई तो वह भरमां विच पै के भुलेखियां विच पै के असली राह नूं छड गए। यह उन्हां दा वड्डा नुकसान होया कि हरी परमात्मा दे नाम दा जो रस लैणा सी उस तों वांझे रह गए। जिन्नी अमृत भरम लुटाया, भरम भुलेखियां विच पै के
अमृतमई उपदेश अमृत बाणी हर हर तेरी सुन सुन होवे परम गत मेरी अमृत रूप बाणी गुरु का कीर्तन अमृत रूप गुरु की कथा कहानियां विचारां अमृत रूप इन्हां नूं छड़ दिता। ये किवें छड़ दिता भाई? कहिंदे भरम च ही लुटा दिता। एडा वड्डा खजाना भरम दे विच ही लुटा दिता। की भरम पै गया भाई? भरम की हुंदा? किसी नूं दिशा भरम हो जांदा, किसी असी दूसरे मुल्क में चले जाइए जा किसी दूसरी रिश्तेदारी में चले जाइए तो सवेर वेले जो सूरज चढ़ता ना तो भुलेखा पिया हुंदा भी अच्छा थोड़े सूरज इधरले पासों चढ़ता, असल में सूरज तो उधरों चढ़िया हुंदा है। मन में भुलेखा पिया हुंदा भी उसनू दिशा भरम कहिंदे ने। साध संगत जेड़ा ये आत्मक भरम की गल सतगुरु सच्चे पातशाह जी फरमाते ने, कहते भाई शुरू तो लैके तू एक संगत में पै गया, खोटी मत में पै गया, तो फिर इन्हां भरमां दे विच पै के अमृत नाम नूं अमृत उपदेश नूं गुरु के प्रतख खंडे बाटे दे अमृत नूं तू भुला बैठा है, भरम दे विच ही लुटा लिया सारा खजाना। बिखस्यों रचन रचन बल्कि तू उल्ट पासे तुर पिया। बिखस्यो रचै रचन, जहर वर्गी शराब, जहर वर्गे नशे जिन्हां दे नाल तेरा हर तरह का नुकसान होया। सब तो पहला तेरा आर्थिक नुकसान होया। तू खून पसीने की कमाई की, दसानवां की किरत की, पर वह पैसा वरत्या कित्थे? वह धन दौलत नूं तू किस ढंग दे नाल उहदी वरतों की? उहदी शराब लियांदी? सब तो पहला तो यह नुकसान होया। फिर कह सतगुरु पातशाह जी उपदेश बख्शते ने, फिर इन्हां नशियां नूं पी के तू मद होश होया, अपने बच्चियां विच अपने परिवार विच तू बोली असली छड के शुद्ध बोली नूं छड के कबोल बोल बोले, उहदे नाल सारे परिवार विच तेरे तो विश्वास उठ गया। जो मन विच पिता वाली चाचे ताए वाली बाबे वाली वड्डे भरा वाली एक सभ्यत बनी हुई सी वह खत्म हो गई कि कबोल बोल बोलदा, तो फिर उस तो भी अगे वध्या यही शराबा पी के तू गलिया विच डिग्गिया, तो फिर भाईचारे विचों भी गया भी ये रोज का काम है भाई इत्थे डिग्गिया पिया हुंदा, नुकसान ही नुकसान ना। तो फिर जे वरदा भी रहा अंदर लुक छिप के वरदा रहा, जे इन्हां चीज़ां तो बच भी गया तो फिर भी जेडे शरीर विच नशा जाएगा उहदी ते बर्बादी करेगा ना। तो तू इस नूं पी के जरूर एक बारी तेरी आत्मा झंझोड़ेगी कि मेरा धर्म इजाजत नहीं दिंदा फिर भी मैं ये गलती कर रहा। कई बार राह जांदे ही कोई शराब पीती वाला नशे वरता वरते वाला बंदा मिल जाए ना, तो वह पांच फुट दूर हो के कहेगा खिमा करना ज्ञानी जी मैं नशे च हाँ, उन्हूं इन्नी सोझी हैगी है कि मैं काम गलत किया होया। पर ये बहुत वड्डे भरमां विच के मैं चिंता दूर करने वास्ते फिक्र दूर करने वास्ते थकेवां दूर करने वास्ते मैं नशे वरतदा नहीं भाई, सतगुरु पातशाह जी ने तो सानू नाम का नशा दिता है, सानू प्रशादे का नशा दिता है, ये कदे उतरन वाला ही नहीं। महाराज सच्चे पातशाह जी कहिंदे भाई जिहड़े रंग तू चढ़ाउणा है ना ये तो खिण मात्र च उतर जाने, लाल रंग तिसको लगा जिसके वडभागा, मैला कदे ना होवे न लागा दागा, उस रंग च जाके देख। कहिंदे तां तू भरम भुलेखियां दे विच ही ये सारा अमृत रूप खजाना लटा के अपने आप की बर्बादी सहेड़ ली। दुष्टां से ती पिर हड़ी, भाई प्रेम किहदे नाल पाया? क्योंकि एक जमात पैदा कर ली ना, जमात खड़ी कर ली, दुष्टां से ती पिर हड़ी
पिरड़ी प्रेम कहिंदे जिहड़े दुष्ट लोग सी ना कदे बाणी पढ़नी ना पढ़न वालियां दा सत्कार करना बल्कि जतां करनियां ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੂੰ ਪ੍ਰੇਮ ਧਾਰਨ ਕਰ ਲਿਆ ਜਨ ਸਿਉਵਾਦ ਕਰਨ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਾਉ ਭਗਤੀ ਵਾਲੇ ਸੰਤ ਭਗਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਤੰਡਾਵਾਦ ਕਰਦਾ ਵੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਰੋਜ਼ ਉਹੋ ਹੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਈਏ ਉਹੋ ਹੀ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਏ ਜਨ ਸਿਉਵਾਦ ਕਰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਤੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤੀ ਦੁਸ਼ਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ खोटी मत वाले लोगों के नाल तेरी संगत है बहनी उठनी है इस करके तैनू परमात्मा के जन प्यारे रंगिया हुई रूहां परमात्मा की भाई भाव भगती वाले गुरसिख दसा नौ की किरत करने वाले अमरधारी त्यार बरत्यार गुरसिख तेनू चंगे नहीं लगते उन्होंने नाल जिथे भी मिलन तू एवें सिर अड़ा वास्ते झूठा विवाद खड़ा करता है। नानक साखत नरक मह कहते भाई एदा रिजल्ट की होगा मारला गल्ला करला तरकां लेखा तो देना पैना ना ये तेनू लेखा देना पैना है। महाराज कहते भाई जो अंत का समा आया ना तो साखत लोगों की महाराज दशा दसते ने कि अंत विच ये जेडे तर्कवादी लोग बिना भाव भगती तो जिहड़े जिंदगी बतीत करन वाले नशियां विच विशियां विच विचरन वाले गुरमत तो उल्ट चलन वाले गुरमत ते हुजतां करन वाले गुरु दे उपर भी दसां गुरुआं दे उपर धन गुरु ग्रंथ साहब दे उपर उंगलां उठाउण वाले जिहड़े सागत लोग ने कहिंदे जदों इह नरक च पाए जाणगे जम बदे दुख सहन क्योंकि जिंदगी भर दी मनुखा जन्म बड़ा अनमोल हीरा मिलिया सी इहनू गवालिया ते फिर भाई इहदी अपनी करनी करके कहिंदे जमां दे बदे बहुत भारी दुख सहेड़ लैणगे किरत कमावंदे भाई इह किरत कीती ना जवाब दी जो महाराज सच्चे पातशाह जी फरमाते हैं किरत करम के विछड़े वो साड़ी अपनी किरत साध संग जी ये जिहड़े कर्म ने ना ये भी चार प्रकार दे मने गए ने सो एक सिंचित कर्म है परलब्ध कर्म है क्रियामान कर्म है नित कर्म है निमित कर्म इस तरह के कर्म ने सो रहो विचार महाराज सच्चे पातशाह जी कहिंदे तू जो मनुखा जिंदगी नू प्राप्त करके उस अकाल पुरख का शुकराना करना से उस महाराज सच्चे पातशाह जी का नमस्कार करके धन्यवाद करना से ते उहदे दर्शाए हुए राह ते तू चलना से पर तू अपनी मत दे विच ही लीन रहा आपदी मत ते भी नहीं खड़ा तू तां गां इहो जे कसंगी पैदा कर ले जिन्हां ने सारी जिंदगी तेरी बर्बाद कर दित्ती ते उस कसंगियां दे विच मिल के बैठ के विचर के जिहड़े तू कुकर्म कीते विशे भोगे सो जिहड़े तू इज्जतां लुटियां जो तू बर्बादी अपने धन की भी कीती ते अपनी इस मनुखा जन्म की भी कीती ये कर्मा करके तैनू ये दुख सहने पैने हन जमां दे जीव राखै तिवें रहन तू जमां दे वस पिया होया है कहिंदे भाई फिर वेला आ जाएगा जिवें जम रखणगे तिवें ही रहना पैणा फिर उदो तेरी अपनी कोई ताकत शक्ति हुजत तर्क तेरी नहीं चलेगी। महला तीजा जिन्नी सतगुर सेविया अगे सतगुरु पातशाह जी कृपा करके दसदे हन कि जिन्हां ने सतगुरु पातशाह दी अकाल पुरख वाहिगुरु दी गुरु की बाणी दी सतगुरु दे सच्चे उपदेश दी सेवा कीती है ताण निताणे तिस उन्हां दे विच नहीं भी ना ताण जाम गुरु होए वल लख बाहे क्या किजै महाराज सच्चे पातशाह जी फरमांदे जाम गुरु होए वल धन के गारब दिजै सतगुरु जी ऐसी रहमत कर दिंदे ने कीड़ा थाप देह पातशाही लश्कर करे सवाहो महाराज एहो जी ताकत नमाणियां नूं माण बख्श दिंदे ने नतीजिया चीज करे मेरा सतगुर तेरी कुदरत को कुरबान महाराज सच्चे पातशाह दा यह बिरद है भाई इस वास्ते जिन्नी सतगुर सेविया जिन्ना ने सतगुरु का उपदेश धारण किया जिन्ना ने सतगुरु का उपदेश मन लिया हिरदे विच वसा लिया
अपनी जिंदगी नूं उस ढंग दे नाल ढाल लिया नेता परती नितनेम दे विच सतगुरु पातशाह दे उपदेश मुताबक अपने मन नूं जोड़ लिया उन्हां नूं सतगुरु पातशाह जी ने हर तरह का तान बख्शिश किया है माण बख्शिश किया है। सास गिरास सदा मन वसै उन्हां ते ऐसी कृपा हुंदी है फिर भाई साह लैंदे आ ग्रास हुंदा है ग्राही अंदर भाव भोजन छकदिया भी साह बाहर कढदिया भी ते साह अंदर लैंदिया भी ओ परमात्मा दे नाम नू नहीं विसारदे उहदे नाल जुड़ जांदे हन। जम जो है ना सकै तिस भाई ऐसी जिन्हां दी करनी है ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਮ ਨਹੀਂ ਜੋ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਤੱਕ ਸਕਦੇ ਹਿਰਦੈ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਰਸ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਰਸ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੈ ਸੇਵਾ ਸਿਮਰ ਤੇ ਭਾਉ ਭਗਤੀ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਕਮਲਾ ਸੇਵਕ ਤਿਸ ਕਮਲਾ ਸੇਵਕ ਤਿਸ ਇੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਈ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀ ਬਣ ਕੇ लक्ष्मी की पूजा ही करते रहते दुनिया के महाराज कहते भाई जे तू मेरा होए रहे सब जग तेरा होए वह भी इतने चरणा की दासी बन के सेवा करेगी जिदे करके सारा संसार भरमिया होया जे सतगुरु की सेवा में लगांगे सतगुरु की बाणी नाल जुड़ांगे गुरु का उपदेश धारण करांगे ते किसे प्रकार दा टोटा ही नहीं आवेगा। हर दासां का दास होए फरमाउंदे ने कि भाई उपदेश मन विच धारण करना कि गुरु के जिहड़े सेवक हन जिहड़े प्यारे हन संत भगत हन ब्रह्म ज्ञानी तत्व ते गुरु के नाम रसीए गुरु के सिख हन किरत विरत जुड़े हुए हन सो उन्हां दे चरणां दे सेवक बन जाइए। परम पदार्थ तिस कहिंदे भाई उन्हां नूं फिर अमर पदार्थ तिस उन्हां नूं फिर अमर पदवी वाला साध संगत केवल मुक्ति वर्गा पदार्थ सतगुरु पातशाह जी बख्श दिंदे जिहड़ा वड्डे वड्डे असमेध जग करके प्राप्त नहीं हुंदा ਉਹ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਮਨ ਤਨ ਜਿਸ ਪ੍ਰਭ ਵਸੈ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਈ ਭਾਈ ਮਨ ਕਰਕੇ ਵੀ ਤਨ ਕਰਕੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਆਪਾਂ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਮਨ ਸੱਚਾ ਹੈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਝੂਠ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦਾੜੀ ਰੱਖਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਇਹ ਤਨ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਸਾਬਤ ਸੂਰਤ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ते मन गुरु चरण नाल जोड़ के रखना है। महाराज सच्चे पातशाह जी कहिंदे कि भाई मन करके भी तन करके भी जिहड़े गुरु नाल जुड़े हुए ने सद कुरबान तिस असीं उहनां तों कुरबान जांदे आ जिन्हें मन करके तन करके गुरु दे उपदेश नाल सिधांत नाल जुड़ गए ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਲਹਾਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਨ ਕੋ ਪੂਰਬ ਲਿਖਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਪੂਰਬਲੇ ਕਰਮਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸ਼ੁਭ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹ ਪਰਾਲਬਧ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਰਸ ਸੰਤ ਜਨਾ ਸਿਓ ਤਿਸ ਭਾਈ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਬ੍ਰਹਮ ਬੇਤੇ ਹਨ ਉਹ ਆਪ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਭਾਈ ਉਪਦੇਸ਼ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਸੰਥਿਆ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ੁੱਧ ਪਾਠ ਕਰਨ ਦੀ ਉਚਾਰਨ ਸਿੱਖ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਐਸੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਹਨ ਆਤਮਿਕ ਗਿਆਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਖਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਪੌੜੀ ਜੋ ਬੋਲੇ ਪੂਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੋ ਬੋਲੇ ਪੂਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸੁਣਿਆ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਨੇ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨਯੋਗ ਬੇਨਤੀ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਈ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਰਦਿਆਂ ਕਥਾ ਕਰਦਿਆਂ ਭਰਮ ਭੁਲੇਖਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਤੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਧਾਰਨ ਵਿਦਵਾਨ ਸਮਝ ਕੇ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਸਮਾਂ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਸ ਪਾਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਵਾਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਪ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਸਰੂਪ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ
तो फिर सानू हुक्म भी किया कि गुरबाणी नू मनना है। इस वास्ते सतगुरु की बाणी नाल जुड़ना है। एक विद्वान दास ने सुनिया टैलीविजन ते ही, कह लगा कि मैं जे गुरु की ताबिया बैठा होवाना तो कलगीधर पातशाह आ भी जाण तो मैं उन्होंने नमस्कार नहीं करांगा। क्यों भाई, की साडे लई माड़ा कर दिता? सारा सरबंस वार के सतगुरु पातशाह जी ने खालसा पंथ साज के ते सानू धन गुरु ग्रंथ साहब दे नाल जोड़िया, फिर कोई फर्क है भाई? जिन्होंने अपने मुखारबिंद तो ही सारी बाणी उचारी, अक्सर वो भी कोई शक्ति है कि नहीं? आम समझ के यहोजी गल जिहड़ी गुरु कियां सिख संगतां नूं सतगुरु तो शरदा भावना तोड़दी होवे, साडे प्रचारक वीरां नूं कदे भी ये गल नहीं करनी चाहिए, फिर सच्चाई तो भी कोहां दूर चले जाना। नहीं भाई, महाराज सच्चे पातशाह जी कहिंदे हन कि भाई जो सतगुरु धन गुरु नानक साहब तो लैके दस गुरु साहबाना ने जो उचारण किया है सोई वरत्या जगत, सो परमेश्वर सुनिया, सो भाई परमेश्वर अकाल पुरख वाहिगुरु ने ओ उन्हां दा बचन सुनिया है। सोई वरत्या जगत मैं, केवल सुनिया ही नहीं, परमात्मा ने ओही वरतारा संसार विच वरताया है। घट घट मुख भणिया, साहब घट घट मुख भणिया, फिर हिरदे हिरदे विच जगह जगह ते थान थनंतरा विच जरे जरे विच आप रविया होया है। बहुत वड़े आईया साहिब, ओ साहिब दियां बेअंती वड़ियाईया हन, नै जाही गणिया, वड़े दियां वड़ियाईया किस कहना कह ना जाए, नहीं कहियां जा सकदियां। सच सहज आनंद सत गुरु पास, सत गुरु दे पास विच सत संतोख दया धीरज खिमा विचार दा आनंद है। साध संगत जिन्नी श्रद्धा भावना करांगे सतगुरु तो आनंद प्राप्त कर सकते हां। सच्ची गुरमणिया, सच्ची गुरमणिया, मणिया दी मणी बहुत कीमती मनी गई है, जिवें महाराज ने उहदे नाम ते रख दिता सुख मणी, सुखां दी मणी, यह सच्ची गुरमणिया भाई। ये गुरु दियां दित्तियां होईयां सानू उपदेश रूप, श्रद्धा रूप, सिद्धांत रूप, गुरबाणी रूप, आनंद रूप मणियां बख्शियां हन। नानक संत सवारे पार ब्रह्म, सतगुरु पातशाह जी ने कृपा की कि पार ब्रह्म अकाल पुरख वाहिगुरु ने ओ शांत चित संत जिन्ना सास ग्रास ना विसरै, हर नामा मन मंत धन से ही नानका पूर्ण सोई संत, उन्हां नूं आप सवारिया सजाया है, उन्होंने उपर आप कृपा की। वक्री गल के उन्होंने नाँ से कई झूठे भी अपन दुकाना चलाई जाते हैं, पर सतगुरु पातशाह ने कृपा करके उन्होंने महापुरखों आप उन्होंने सिरों पौ बख्शिश किए हैं। सच्चे ज्यों बणिया, क्योंकि उन्होंने जीवन ही सच्चे नाल बनिया होया, सच्चे नाल जुड़िया होया, सच्चे का उपदेश धारण किया होया है। सतगुरु जी ने यह कृपा की है भाई, सतगुरु रहमत करन यह उपदेश साडे हिरदे विच वसे, बेअंती गलतियां भुल्लां हो गईयां, गुरु कियां सिख संगतां बख्शन योग ने। धन गुरु हरकृष्ण साहब सच्चे पातशाह जी बख्श लैन, धन गुरु ग्रंथ साहब सच्चे पातशाह जी रहमत करन, कृपा करन, अपने दरों घरों बख्शियां बख्श के।